हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं प्रतिभा। मेरे चैनल कानपुर किचन एंड ब्लॉग में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं गेहूं के आटे की बहुत ही खस्ता निमकी की रेसिपी, जिसे आप होली में बना सकते हैं। बहुत ही आसान है बनाना। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू करते हैं। गेहूं के आटे की खस्ता निमकी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक बड़े बाउल में 1 कप गेहूं का आटा, स्वाद के अनुसार नमक, 1/4 चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच कलौंजी और 2 से 3 बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल करके हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मोयन थोड़ा सा अच्छी क्वांटिटी में लगाना है। आप देख सकते हैं मोयन बिल्कुल परफेक्ट है, ये एकदम लड्डू जैसा बन रहा है। यही तरीका होता है मोयन परफेक्ट पता करने का। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका डो तैयार करेंगे। तो डो को नरम नहीं रखेंगे, थोड़ा सा टाइट ही रखेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, डो हमारा तैयार है और अब हम इसकी निमकी बनाएंगे। तो मैं यहाँ पर थोड़े बना रही हूँ, आप इसी तरीके से चाहे तो ज़्यादा बना सकते हैं। तो मैंने एक बड़ी लोई ली हुई है और इसे इस तरीके से हमें एकदम पतला बेल लेना है। तो ध्यान रखना है कि आपको इसे एकदम पतला बेलना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे बिल्कुल पतला बेल के तैयार कर लिया हुआ है। अब हम इसके ऊपर घी लगा लेंगे। तो देखिए घी एकदम से पिघला हुआ नहीं होना चाहिए। और हम थोड़ा सा इसके ऊपर मैदा डस्ट करेंगे और इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें। अब हमें क्या करना है कि इसे हम एक साइड से फोल्ड करेंगे, थोड़ा सा टाइट रोल बनाएंगे हम इसे। ये देखिए एकदम टाइट रोल हमें इसका बना लेना है। ये लीजिए, इस तरीके से हमारा रोल बन के तैयार है। थोड़ा सा हम इसे बड़ा कर लेंगे। साइड से हम थोड़ा सा किनारे काट के निकाल देंगे और इसके बाद लगभग 1-1 इंच के टुकड़े हम इसके कट कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा बड़े ना करें। अगर आप बड़ी निमकी बनाना चाहते हैं तभी आप इसके बड़े टुकड़े कट करें। ये देखिए इस तरीके से हम इसे बड़े बाउल में रख देंगे और इस तरीके से हमें इसे रखना है। हाथ से थोड़ा सा फ्लैट करेंगे और इसके बाद अब हम इसे फिर से पतला बेल लेंगे। तो एकदम से पतला बेलना। और बिल्कुल ये जो निमकी बनती है एकदम जैसे कि आप मार्केट से लाते होंगे, बिल्कुल वैसी ही बनेगी। बहुत ही अच्छी निमकी घर पर ही आप बना सकते हैं। और बेलने के बाद इसे 2 बार फोल्ड करना है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। और इस तरीके से बस फोल्ड कर लिया, निमकी हमारी बन के तैयार है। तो अब हम क्या करेंगे, ऊपर से हम फॉर्क से इसमें थोड़ा सा प्रिक करेंगे। इससे क्या होगा कि जब हम इन्हें फ्राई करेंगे तो ये फूलेगी नहीं। तो बस बहुत ही सिंपल है। इस तरीके से थोड़ा सा दबाना है जिससे कि ये लोई के शेप में आ जाएगा और इसे हमें एकदम पतला बेलना है। तो जितना पतला आप बेल सकते हैं उतना पतला बेलिएगा। और फिर इसे पहले हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और थोड़ा सा इसे दबाएंगे और दोबारा हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। और बस ये हमारी निमकी बनके तैयार है। इसी तरीके से हम बाकी की सारी निमकी बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मेरी सारी निमकी बनके तैयार हैं। तो अब बारी आती है इन्हें फ्राई करने की। तो फ्राई करने के लिए आपको इस बात का ध्यान रखना है कि तेल बिल्कुल लाइट यानी कि हल्का गर्म होना चाहिए, तभी हम इसमें ये निमकी डाल देंगे। अगर आप तेज़ गर्म तेल में डालेंगे तो इसके ऊपर थोड़े से बबल्स जैसे आ जाते हैं। तो बस आँच को एकदम धीमा रखना है। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि ये जो निमकी है वो तैर करके ऊपर आ जाएंगी। और जब आपको लगे कि ये एक साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गई है तो इन्हें टर्न करके दूसरी साइड से भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर होने तक इसे सेक लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये दोनों साइड से अच्छे से सेक के तैयार हैं। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे और इसी तरीके से बाकी की सारी निमकी बना करके हम फ्राई कर लेंगे। और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि ये हमारी बहुत ही अच्छी निमकी बनके तैयार है, जो कि हमने गेहूं के आटे से बनाई है। आप चाहें तो मैदे से भी बना सकते हैं, मैदे से ये निमकी और भी ज़्यादा अच्छी बनेगी। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।